हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर यूट्यूब चैनल। आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज का टॉपिक आपके वीडियो थंबनेल से और टाइटल से पता ही चल गया होगा कि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं क्विक अनबॉक्सिंग। तो वीडियो में बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, इससे हमको भी मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आगे और भी अच्छी अच्छी अनबॉक्सिंग की वीडियो आपके लिए ला सकें। तो फ्रेंड्स, चलिए अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने आ चुका है प्रोडक्ट। हमने मंगाई है नॉइस की कलर फिट आइकन बज़। ये कॉलिंग स्मार्ट वॉच है। इधर आपको वॉच के बारे में दिखाया जाएगा और इधर आपको सारी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया जाएगा। इसमें 1.69 की TFT डिस्प्ले है। कॉलिंग फंक्शन के साथ 7 डेज़ की बैटरी लाइफ आती है। इसके अंदर ब्लूटूथ, ये ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर है, 24/7 हार्ट रेट मॉनिटर है और मल्टी स्पोर्ट्स मोड्स हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको और अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसका एक्सपीरियंस कैसा है। इधर से इसकी लिड को ओपन करते हैं। पहले इसके ऊपर ये एक रैपर चढ़ाया हुआ है। पहले रैपर को अनबॉक्स करते हैं। और देख लेते हैं फ्रेंड्स, बॉक्स के अंदर क्या क्या कंटेंट हमको मिल जाता है। तो बॉक्स के अंदर हमको सबसे पहले स्टिकर्स देखने को मिल जाते हैं नॉइस की तरफ से आने वाले और क्या कहते हैं, आपको गाइड मिल जाती है कि आप इसको देख के पढ़ सकते हैं कि आपको क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं। ये ज़्यादातर पब्लिक के काम की नहीं होती। और उसके बाद आपको एक वारंटी कार्ड देखने को मिलता है। तो यही था एक कंप्लीट एक्सपीरियंस। अब हम अपनी वॉच की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए इन सारे स्टफ़ को अब वापस से पैक कर देते हैं और अपनी घड़ी की ओर चलते हैं। चार्जर जैसा कि आपने देख लिया, चार्जर की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी है और लिड भी काफ़ी लंबी है। इधर मैग्नेट्स आते हैं और ये इधर वॉच में ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाते हैं अपने आप। तो सारे स्टफ़ को अब हम पैक कर देते हैं। अब हम अपनी मेन कंटेंट घड़ी की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी घड़ी की ओर चलते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी प्रीमियम क्वालिटी है। यहाँ पे साइड में आपको मेटल के फ्रेम्स मिल जाते हैं। ऊपर अभी स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है जैसा कि है। इधर आप बकल्स देख सकते हो। इधर आपको नॉइस की ब्रांडिंग मिल जाएगी और इधर
पीछे आपको लिखा हुआ शायद दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको सारी चीज़ दिख जाएंगी। 240x280px और क्या कहते हैं, कलर फिट आइकन बज इसका नाम लिखा हुआ है। IP67 की ये क्या कहते हैं वाटर रेजिस्टेंस रेटिंग दी हुई है और ब्लूटूथ वर्जन 5.1 के साथ ये आती है। और फ्रेंड्स आपको इधर 1.69 TFT डिस्प्ले ब्लूटूथ कॉलिंग और ब्लूटूथ। चलिए अब हम अपने इधर क्राउन मिल जाता है, क्राउन के ऊपर आपको नॉइस की ब्रांडिंग भी दिख रही होगी। तो फ्रेंड्स चलिए लिड को हटाते हैं। तो फ्रेंड्स इधर से आप देख सकते हो कितनी प्रीमियम फील आ रही है वो इसकी वॉच की। तो फ्रेंड्स इसको ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स इधर आप देख सकते हैं नॉइस का लोगो आ चुका है। और फ्रेंड्स जो वन एंड फील आ रही है वो वाकई में बहुत प्रीमियम में आ रही है। इधर से मेटल जो फ्रेम मिल जाती है उनकी मदद से, और ये आपको TFT डिस्प्ले का इन हैंड फील आ रहा होगा। इधर लिखा है डाउनलोड दी नॉइस फिट ऐप। आपको नॉइस फिट की ऐप डाउनलोड करनी होगी, जिससे इधर आपको QR कोड स्कैन करने के लिए। तो फ्रेंड्स आप जैसा कि यहाँ देख पा रहे होंगे, इधर नॉइस की कलर फिट ऐप डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है। इधर से QR कोड मिल जाता है जिससे आप डाउनलोड कर सकते हो। और इधर वॉच की पूरी डिटेल दिखा रखी है कि वॉच के सारे स्पेसिफिकेशंस के साथ। तो वॉच की ऐप हमने पहले ही डाउनलोड कर रखी है, तो ऐप को हम ओपन कर लेते हैं। ये मेरी पहली वाली वॉच दिखा रखी है कलर फिट कैलिबर। तो फ्रेंड्स हम दूसरी वॉच पेयर करेंगे। इधर इसको अनपेयर कर देते हैं। इधर से आइकन बज का आपको आइकन दिखाई दे गया होगा। इधर हम क्लिक करते हैं और ये पेयरिंग सक्सेसफुल हो रही, और ये स्टार्ट स्वाइप अप, और ये हमने कम्प्लीटली सेटअप कर ली है। तो वॉच में इधर से आपको सारी सेटिंग्स के बारे में पता चल जाएगा। इसमें सारी चीज़ें इधर से आप सारे नोटिफिकेशंस चेक कर सकते हैं। इधर साइड स्लाइड करने पे आपको सारी वो मिल जाएंगी, ऐप्स मिल जाएंगी जो इसके अंदर हार्ट रेट मॉनिटर के बाद आप यहाँ देख सकते हो जो लाइटनिंग ऑन हो रही है। इधर मैंने जैसे वो नहीं कर रखा, तो ये देखो फ्रेंड्स, स्लीपनेस, हार्ट रेट मॉनिटरिंग, ब्लड SpO2 दिखाई दे जाएगा। इधर से आपको अलर्ट आ रहा है बार बार। और इधर से आपको सारे स्पेसिफिकेशंस, यहाँ से आप अपने मैसेज चेक कर सकते हो, यहाँ से आप डायल कर सकते हो, कॉन्टैक्ट देख सकते हो, आपके रिसेंट कॉल्स देख सकते हो, और स्पोर्ट्स मोड दिए हुए हैं। फ्रेंड्स कैसी लगी आपको वीडियो, आप कमेंट करके और लाइक करके हमें ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। ये एक प्रीमियम वॉच है जो बजट में आती है। ये इवन आपको ये एक्साइटेड ऑफर्स के साथ मिल जाएगी। अगर आप फ्लिपकार्ट के डील्स का पेज चेक करोगे तो हो सकता है आपको ये सस्ती मिल जाए। अभी फ़िलहाल जैसे मैं चेक कर पा रहा हूँ तो ये 1599 की मिल रही है, लेकिन मुझे ये 1299 की मिल गई थी। हो सकता है आपको और अच्छे प्राइस रेंज में मिल जाए। तो ये एक प्रीमियम वॉच है जो अंडर 1000 से लेकर 2000 के बीच में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स लाइक वीडियो।